में किस तरह से घटिया सामग्री चिकित्सा विभाग में खरीदी गई। मजबूरी में भाजपा सरकार को उसका उपयोग करना पड़ रहा है। उन्होंने खरीद में कांग्रेस पर कमीशनखोरी का आरोप लगाया है। राठौड़ ने कहा है कि कोई भी दुर्घटना हो जाती है तो कांग्रेस की टीका टिप्पणी करने की आदत है। कांग्रेस सकारात्मक भूमिका नहीं निभाती है। देखिए, कई बार टीकाराम जी केवल ऐसी बातें कर लेते हैं, कभी अपने गिरेबान में झांक के उन्होंने देखा नहीं है। मेरे पास में वो सारे के सारे आंकड़े पड़े हैं कि उन्होंने किस किस प्रकार से घटिया सामग्री खरीदी थी कांग्रेस के समय में। हमको मजबूरन उसका उपयोग करना पड़ रहा है। कांग्रेस ने ऐसी ऐसी एपरेट मतलब खरीद लिए थे जो मतलब कमीशन खोरी उसमें हुई और उसमें ऐसे मतलब फंगस वाले और इस प्रकार से उन्होंने सामग्री खरीद ली थी। वो मेरे पास में सारे आंकड़े हैं, मैं आपको दे सकता हूँ, बता सकता हूँ। हमें उनका उपयोग करना पड़ रहा है। फिर भी हमारी सरकार ने आते ही सारी व्यवस्थाएं ठीक करने का काम किया है। दुर्घटनाएं कहीं हो जाती है, इस पर टिक्का टिप्पणी कर देना, ये मैं सोचता हूँ कि कांग्रेस की आदत है। कभी सकारात्मक भूमिका वो निभाते नहीं है, कभी सही बात व्यवस्थित रूप से बात करते नहीं है। कोई गलती हो तो बताना चाहिए। जो गलती हमारी नहीं है और सरकार की गलती नहीं है, उसके ऊपर किसी प्रकार का आरोप लगा देना, ये मैं सोचता हूँ। मध्य प्रदेश में भी ऐसी हालत। अलवर जिले के